आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छा ऑप्शन शेयर करने वाला हूँ जिसका नाम है ओट्स एंड एप्पल पुडिंग। ब्रेकफास्ट के लिए बहुत ही अच्छा ऑप्शन है ये। पहले मैंने ओट्स डाला है 2 स्पून, इसमें मैंने योगर्ट ऐड किया है 2 स्पून। उसके बाद मैंने इसमें 1 स्पून हनी ऐड किया है, 1 स्पून मैंने पीनट बटर ऐड किया है। देन इसमें आपको एप्पल्स ऐड करने हैं। इन लास्ट यू कैन ऐड सम नट्स। थोड़ी देर आप इसको फ्रिज में रख दें एंड देन एंजॉय इट।